हेलो एवरीवन वेलकम टू एजुकेयर। वर्षा जोगु 2 दिन स्कूल रहिबो छुट्टी तो ओडिशा सरकार अर्थात डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल मास एजुकेशन तरफ आसिला नोटिस। तो वर्षा को देखी राज्य सरकार 2 दिन स्कूल छुट्टी घोषणा करछंती। राज्यर अनेक जिला मानकरे तमानकर आसंता 2 दिन तमानकर स्कूल छुट्टी रहिबो। तो से नोटिसटा मु तमानको एठी देखै देबी। ता पूर्वरु जो माने भी चैनल नुआ करछंती जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करके सांग मानको शेयर कर दियौ। वर्तमान मु तमानको एठी नोटिसटा देखै दोची। आसंता जुलाई 2-3 तमानकर स्कूल रहिबो छुट्टी। आसंता जुलाई 3 मध्ये तमानकर स्कूल छुट्टी रहिबो। तो को जिल्ला रे छुट्टी रहिबो मु तमानको एठी कहि दोची। तो स्कूल क्लोज पई विद्यालय 2 दिन छुट्टी घोषणा। राज्य में गतकाल लगाण वर्षा जारी रही। कंधमाल वर्षार प्रभाव देखा मिली। वर्षा जो कंधमाल जिलापाल आज 2 दिन स्कूल छुट्टी घोषणा कर अर्थात जुलाई 2-3 तारिख में कंधमाल जिले में स्कूल छुट्टी रहा। ओडिशार केवल कंधमाल जिले में स्कूल छुट्टी जो मैंने कंधमाल डिस्ट्रिक्ट रु वर्तमान वीडियो देखुच जल्दी जल्दी कमेंट कर। तुमको आसंता काली स्कूल छुट्टी रही। प्रथम रु द्वादश श्रेणी पर्यंत छुट्टी रही जिलापाल घोषणा कर। तो बुझीपार कौन तुमको वर्षा को देखिकी तुमको जिले में स्कूल छुट्टी रही। तेज जिलापाल आज छुट्टी घोषणा करने पूर्व अनेक स्कूल पे घर बाहरी सारी अनेक छात्र छात्री स्कूल में पहुँची सारी बेले अनेक पड़ा। तब फाइनाली तुमको जुलाई 2 और जुलाई 3 यही 2 दिन तुमको कंधमाल डिस्ट्रिक्ट स्कूल छुट्टी रोडार अन्य कौन जिले में स्कूल छुट्टी रही। जपरी आगुरी चलता स्कूल सेमती स्कूल खोला रही। केवल कंधमाल जिले में स्कूल छुट्टी रही 2 दिन। तो बहुत बहुत इनफर्मेटिव था। पे वर्षा जो तुमको 2 दिन स्कूल छुट्टी जल्दी तुम सांग सेयार कर जहाँफल कि स्कूल छुट्टी बोलिक जापर। रोचे जय जगन्नाथ।